कुछ लोग घर में थे। हाँ। कुछ लोग सूचना दिया कि आपके दुकान के बगल का मकान जो है डैमेज हो रहा है। हम लोग घर से निकल के आए, अगल बगल के मोहल्ला के लड़कों को कुछ बुलाए, दोनों तरफ हम लोग गाड़ी को रोकने के बाद देखते देखते मकान एकदम धराशायी हो गया। मकान बिल्कुल नया बना हुआ था, 3-4 साल पुराना मकान था और बहुत क्षति हुआ है। जो दुकान वाला है उसको बहुत क्षति हुआ है। आप देख रहे हैं वोकल फॉर लोकल, आपकी आवाज है हम।